पवन सिंह भोजपुरी इंडस्ट्री का एक ऐसा नाम जिसको हम और आप भोजपुरी का भगवान भोजपुरी का शेर पावर स्टार सूर्य के बादशाह मां सरस्वती के वरदपुत्र जाने किन किन नामों से पुकारते हैं पवन सिंह भोजपुर इंडस्ट्री के वो गायक हैं जिनका नाम भोजपुरी के टॉप गायकों के लिस्ट में सबसे ऊपर रहता है पवन सिंह एक नया होली का गाना लेकर आए हैं जिसको सुनकर आपको भी लगेगा कि खेसारी लाल यादव तो अश्लीलता के लिए बदनाम कर दिए गए हैं लेकिन अश्लीलता के नाम पर असली खेला तो भोजपुरी के पावर स्टार पवन सिंह ही खेलते हैं अब आपको हम पवन सिंह का नया होली का गाना सुनाते हैं फिर आप खुद बताइएगा कि इतने बड़े स्टार होने के बाद बिहार पुलिस की ओर से अश्लीलता के खिलाफ इतना स्ट्रिक्ट एक्शन लेने के बाद क्या पावर स्टार को ऐसा गंदा गाना शोभा देता है पहले आप पवन सिंह का वो गाना सुनिए जिसमें पवन सिंह गाते हैं कि ऊपर नीचे लाइल बनी दुनू बरांड हो जवन तु कैले रहू साली डिमांड हो आवो पेना दी हुक लगा दी देखी दोसर केहू ना तो आगे शिल्पी राज इस गाने में गाती हैं कि ओसो के बिगाड़ देला हुलिया चोलिया छोट ए पहुना आपको बता दें कि पवन सिंह के इस गाने को भोजपुरी अभिनेत्री डिंपल सिंह के ऊपर फिल्माया गया है और इस गाने में पवन सिंह डिंपल सिंह के जीजा के रूप में नजर आए हैं वहीं डिंपल सिंह पवन सिंह की साली का किरदार निभाई हैं और पवन सिंह गाना कल यानी एक दिन पहले ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन की ओर से आया है और इस गाने पर एक दिन के अंदर पैंतालीस लाख से ज्यादा व्यूज है बाकी हम पवन सिंह के इस नए होली गाने से जुड़ी बातचीत आगे की वीडियो में विस्तार से करेंगे लेकिन उससे पहले नमस्कार मेरा नाम है डॉली पांडे मेरे साथ कैमरा मैन विशाल और आप देख रहे झमाझम भोजपुरी पवन सिंह का जो नया होली का गाना आया है उसको अगर आप एक बार सुन लेंगे देख लेंगे तो आप पवन सिंह को पावर स्टार सरस्वती पुत्र वॉइस किंग कहने में शर्माने लगेंगे क्योंकि पवन सिंह भोजपुरी के वो धरोहर है जिनसे जनता चोली साया जोवन जैसे गाने की उम्मीद तो बिल्कुल नहीं करती है हालांकि पवन सिंह का ये गाना सुनने के बाद आप खुद से ये सवाल करिएगा कि पवन सिंह को डिम्पल सिंह के चोली का हुक लगाने की क्या जरूरत थी उनके लिए ऊपर नीचे दोनों ब्रांड लाने की क्या जरूरत थी और अगर पवन सिंह लाभ ही दिए थे तो उसको गाने में गाकर बताने की क्या मजबूरी आ गई थी आप खुद सोचिए कि जहां एक तरफ बिहार प्रशासन ऐसे गानों के लिए ठोस कदम उठा रही है स्ट्रिक्ट एक्शन लिए जा रहे हैं ऐसे अश्लील और घटिया गानों के खिलाफ निर्देश जारी किए जा रहे हैं वहीं भोजपुरी इंडस्ट्री के सबसे बड़े सुपरस्टार में से एक पवन सिंह एक ऐसा गाना लेकर आते हैं जिसकी उम्मीद किसी को भी नहीं थी आप सोचिए कि बिहार पुलिस ऐसे फूहड़ गाने अश्लील शब्द अश्लील गानों को रोकने के लिए प्रयास कर रही है कानूनी कार्रवाई करने की बात कर रही है ऐसे गानों पर रोक लगाने के लिए नए नए नियम कानून लाए जा रहे हैं वहीं है दूसरी ओर पवन सिंह जिनको लोग अपना आइडियल अपना गुरु मानते हैं वो डिम्पल सिंह के लिए चोली खरीद कर ला रहे हैं यानी पवन सिंह भोजपुरी इंडस्ट्री के शीर्ष कलाकारों में से आने वाले गायक और अभिनेता हैं, जिनके आवाज के लोग दीवाने हैं जिन्होंने भोजपुरी इंडस्ट्री में वो लकीर खींच दी है जिसको दोबारा खींचने में लोगों को साथ जन्म लेना पड़ेगा और वो पवन सिंह एक नया होली का गाना लाते हैं जिसका टाइटल होता है चोली या छोट ये पहुना अब आप सोचिए कि पवन सिंह जैसे बड़े बड़े दिग्गज कलाकार चोली साया पर गाना लाएंगे तो छोटे कलाकारों से हम क्या उम्मीद कर पाएंगे हम आपको याद दिला दे तो अश्लीलता शुरू करने से लेकर इंडस्ट्री में अश्लीलता फैलाने का आरोप अक्सर भोजपुरी हिट मशीन खिसारी लाल यादव पर लगता है लेकिन इन दिनों खिसारी लाल यादव तो इंडस्ट्री में अलग ही लकीर खींचने में व्यस्त है खेसारी लाल यादव अभी साउथ और बॉलीवुड की फिल्मों को टक्कर देने वाले फिल्म लाने पर ज्यादा ध्यान दे रहे हैं जिसकी शूटिंग के लिए वो अपनी जान जोखिम में डाल देते हैं दूसरी ओर पवन सिंह एक बार फिर भोजपुरी को बदनाम करने का लकीर नहीं खींचा जाता है बल्कि जान जोखिम में डालकर लकीर खींचा जाता है जो खेसारी लाल यादव खींच लड़ रहे हैं हमको तो है नहीं पता गाना अच्छा है या बुरा इस गाने का म्यूजिक कैसा है गाने को लिखा किसने है गाने का बैकग्राउंड

सिंह के इस गाने से बहुत सारे लोग नाखुश भी नजर आए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ तब तक मुझे इजाजत दीजिए धन्यवाद